यह एक ऐसा पक्षी है जो सदियों से जापान और चीन के मछुआरों के पेट पाल रहा है, लेकिन कैसे? दरअसल इस पक्षी का नाम है कॉर्मोरेंट और यह बर्ड मछली पकड़ने में बहुत एक्सपर्ट है। उनकी इस अनोखी स्किल के कारण मछुआरे अपने लिए मछली पकड़ने के लिए इसे पालतू बना के इस्तेमाल करते हैं, जहां इन्हें पानी में उतारने से पहले इनके गले में रस्सी बांध देते हैं ताकि पकड़ी गई मछलियों को ये खा ना पाए, और रस्सी बांध देने के बाद जैसे ही इन्हें पानी में उतारा जाता है तो यह तुरंत अपने काम में लग जाते हैं। फिर जैसे ही वे मछली पकड़ते हैं, मछुआरे उन्हें नाव पर वापस ले आते हैं और जबरदस्ती उनके गले की थैली से मछली निकाल लेते हैं।